ए बियर लेके आया? नहीं मिली। ए इडियट, तुझसे इतना छोटा सा काम भी नहीं होता है? अरे अंकल बहुत गुस्से वाला है वो। देख मैं लेके आता। नहीं मिलने वाली। ए डफर। एक्सक्यूज मी सर। यस। एक डिस्प्रिन मिलेगी सर? स्टोर बंद हो चुका सर है। प्लीज। सर दर्द से फटा जा रहा है सर। ये साइनस का दर्द है, अगर डिस्प्रिन नहीं खाई तो बेहोश हो जाऊंगा। और बाकी सब दुकानें भी बंद हो चुकी हैं सर। एक डिस्प्रिन दे दीजिए सर। आखिर एक हिंदुस्तानी ही एक हिंदुस्तानी के काम आ सकता है। ओके